बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट नईम चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल एग्रीकल्चर हब। ये मेरे पीछे आपको साहिवाल नस्ल की प्योर गाय नज़र आ रही होंगी, जो कि आप देख सकते हैं कि हज़ारों की तादाद में है। आज मैं मौजूद हूँ खिदराबाद, जो कि तहसील बलवाल ज़िला सरगोदा के मौज़े में वाक़ है। आपको वीडियो में बहुत ही खूबसूरत गाय नज़र आ रही होंगी और आप देख सकते हैं कि इन पे प्रॉपर टैगिंग की गई है। उनको प्रॉपर एक देसी माहौल फराहम किया जाता है और यहाँ पे इनको चलाया जाता है और उसके बाद इनको फार्म में ले जाकर उनका दूध वगैरह निकाला जाता है। तो चले वीडियो शुरू करते हैं और आपको गाय का जो खूबसूरत सा इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपको उस फार्म का मुकम्मल विजिट करवाऊंगा। मज़ीद मालूमात और रहनुमाई के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।